वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अलीरज़ा है और मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट है। टाइपिंग का पहला टेस्ट है बेटा। एक सवाल भी आपसे करना है। आप मुझे बता दें कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है? ये तो पता नहीं। ये पढ़ी नहीं है क्लासें? कहाँ से वर्ड की क्लासें पढ़ी हैं? नहीं सर, ये नहीं पढ़ी। हाँ दोबारा बना लिया। नहीं चले, खैर शुरू कर दें, कोई बात नहीं। ठीक है, स्टार्ट कर दें। ये बाद में बुक देख लेंगे ये क्लासें पढ़ी हैं कि नहीं। यस जी, चलते जाएं, शाबाश। कंप्लीट हो गया जी। हाँ ठीक है, 10 में आ गया। कितना स्कोर आया है फाइनल? अब 44 है, एक नॉर्मल पे 40 है। नॉर्मल पे 40 है। ठीक है, लॉन्ग पे 44 है। ठीक है, वेरी गुड, शाबाश। शॉर्ट हो गया था ये भी बच्चे में, तो 2 देख लूँ। हाँ गुड, अली रज़ा वेरी गुड, शाबाश। ओवर मैं देख लूँ। अच्छा जी, स्कोर है 43। अली रज़ा 50 से तो फिर भी कम रह ही गया स्कोर, तो इस हिसाब से 25 में से 20 नंबर ही दिए जा रहे हैं। ठीक है जी, थैंक यू।